देखिए, मैं बामुश्किल आपके 5-7 मिनट लूँगा, 2-3 छंद सुनाऊंगा, दो अरे भाई साहब, और एक छोटी सी कविता जो मेरे मिशन की कविता है मूल रूप से, स्वागत है। और वो विषय यहाँ पर आज हुआ भी नहीं है, इसलिए उसे सुना कि सुनो, बोलने की आजादी सबको देता संविधान। कि सुनो, बोलने की आजादी सबको देता संविधान, लेकिन इसका अर्थ नहीं तुम करोगे भारत का अपमान। वाह वाह वाह। कि सुनो, बोलने की आजादी सबको देता संविधान, लेकिन इसका अर्थ नहीं तुम करोगे भारत का अपमान। भारत माता की मूरत को खंड खंड करने वालों, भारत माता की मूरत को खंड खंड करने वालों और सियासी दावपेच की विष बेले बोने वालों, अरे हिंदुस्तानी मिट्टी से जो प्यार नहीं कर सकता है, कितना भी ताकतवर हो वो जिंदा नहीं रह सकता है। कितना भी ताकतवर हो वो जिंदा नहीं रह सकता है। हाँ, ये देश हमारा है। कुछ लोग हम पर ये कहते हैं, उंगलियां उठाते हैं कि क्या देश तुम्हारे बाप दादाओं का है। सामान्य रूप से आपसे सुना होगा। तो मैं उनसे कहना चाहता हूं विनीत भाई कि हाँ, ये देश हमारा है। हाँ, ये देश हमारा है, हमको प्राणों से प्यारा है। बेटे बन करके रहो अगर, बेशक अधिकार तुम्हारा है। हाँ हाँ, ये देश हमारा है, हमको प्राणों से प्यारा है। बेटे बन करके रहो अगर, बेशक अधिकार तुम्हारा है। पर एक बात कान खोल कर सुन लो, और वो पंक्तियां ऐसी पंक्तियां जो आपका आशीष मांगती हैं कि हाँ, ये देश हमारा है, हमको प्राणों से प्यारा है। बेटे बन करके रहो अगर, बेशक अधिकार तुम्हारा है। पर मां समझोगे तो फिर तुमको बेटे का फर्ज निभाना है। और कोई भी धर्म तुम्हारा हो, पर वंदे मातरम गाना है। कोई भी धर्म तुम्हारा हो, पर वंदे मातरम गाना है। कोई भी धर्म तुम्हारा हो, पर वंदे मातरम गाना है। एक मेरी मिशन की छोटी सी कविता है जो मैं आपको सुनाता हूं। एक मेरा बहुत पुराना गीत है, पर वो चूंकि मेरा मिशन गीत है, मैं ये मानकर चलता हूं, मंच से भी लगभग मेरे ख्याल से अधिकतम लोगों ने सुना है, कुछ ने नहीं सुना हो। हाँ, निश्चित रूप से नहीं सुना है, अर्जुन ने नहीं सुना है, भूपेंद्र ने नहीं सुना है। मैं ये मानकर चलता हूं कि जिस तरह से आप ये मानते हैं कि देश की पीढ़ी यानी देश का बालक देश का भविष्य होता है, ठीक मैं ये मानता हूं उसके विपरीत कि जो देश का नौजवान होता है वो देश का वर्तमान होता है। वाह। और देश का भविष्य कितने भी बढ़िया हो, अच्छा हो, लेकिन अगर वर्तमान कमजोर हुआ तो इतिहास स्वर्णिम नहीं हो सकता। इसलिए सारा दारोमदार अगर है तो देश के नौजवानों पर है। यहां पर बैठे हुए लोग अधिकतम रूप से उसी उम्र के लोग हैं। मैं इस देश के भविष्य को सुरक्षित मानते हुए, इस देश के वर्तमान को सुरक्षित मानते हुए अपनी कविता की चंद पंक्तियां, 10-12 पंक्तियों का गीत है, मैं आपको सौंपता हूं सुनना। स्वागत स्वागत भाई साहब। एक बात और मैं निवेदन करूं, हालांकि यहाँ पर अधिकतम लोग एक ही विचारधारा के लोग हैं, लेकिन अगर दूसरे लोग भी हों तो उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं उनसे एक निवेदन करता हूं, वो सारी चीज़ें राजनीतिक दुशाले जैसे विनीत भाई ने कहा वो एक तरफ रखें और सिर्फ कविता को कविता के नज़रिए से पढ़ें। हम किसी के चारण या भाट नहीं हैं, आप ये तय मानकर चलना। ये जितने भी कवि हैं ये किसी राजनीतिक दल के चारण और भाट नहीं हैं। ये सिर्फ अगर सिर्फ हैं तो भारत माता के बेटे हैं, इस राष्ट्र के लिए गाते हैं, इस देश के लिए घूमते हैं। करता हूं देश की जवानी को प्रणाम, करता हूं राष्ट्र की जवानी को प्रणाम, जिसके भरोसे पे खड़ा है वर्तमान। सपने भविष्य के बनाते रहे हम, इतिहासों को ही दोहराते रहे हम। स्वभाव ये हो गया है कि भगत सिंह पैदा तो हो लेकिन बगल में हो, ये नहीं चलेगा। और तब तक कल्याण नहीं होगा
हमें सोचना ये होगा भगत सिंह हो तो हमारे आसपास नहीं, हमारे घर में पैदा हो, तब कल्याण होगा। करता हूं राष्ट्र की जवानी को प्रणाम, जिसके भरोसे पे खड़ा है वर्तमान। सपने भविष्य के बनाते रहे हम, इतिहासों को ही दोहराते रहे हम। ऐसा ना हो दुश्मनों का दाव लग जाए और भारती को कोई घाव लग जाए। करता हूं देश की जवानी को प्रणाम, करता हूं देश की जवानी को प्रणाम, जिसके भरोसे पे खड़ा है वर्तमान। सपने भविष्य के बनाते रहे हम, इतिहासों को ही दोहराते रहे हम। ऐसा ना हो दुश्मनों का दाव लग जाए और भारती को कोई घाव लग जाए। स्थितियों पर एक क्षण देखिए। सत्ताधारी सोचते हैं सिर्फ वोट की, सत्ताधारी सोचते हैं सिर्फ वोट की। धन्ना सेठियों को फिक्र सिर्फ नोट की। साधुओं का बिकता ईमान देखिए, मुल्लाओं को चढ़ता गुमान देखिए। काली आंधियों का शोर थमता नहीं, गांधीवादियों का जोर चलता नहीं। कंट्रोवर्सी है देश में। सत्ताधारी सोचते हैं सिर्फ वोट की, धन्ना सेठियों को फिक्र सिर्फ नोट की। साधुओं का बिकता ईमान देखिए, मुल्लाओं को चढ़ता गुमान देखिए। काली आंधियों का शोर थमता नहीं, गांधीवादियों का जोर चलता नहीं। ऐसा ना हो चींटियों को पंख लग जाए और मेरे देश को कलंक लग जाए। ऐसा ना हो चींटियों को पंख लग जाए और मेरे देश को कलंक लग जाए, और मेरे देश को कलंक लग जाए। फिर का परस्तियों की चाल देखिए, अपनों के खून का उबाल देखिए। देश की स्थितियों पर ध्यान दीजिए। विनीत भाई, आपको सौंपता हूं पंक्तियां। ये जब बात उठी देश में, तिलक तराजू और तलवार, इसको मारो जूते चार। उस दिन, वो दिन जिस दिन ये नारा देश में प्रकट हुआ था, मैं दावे से कहता हूं इस नारे ने जितना सत्यानाश राष्ट्र का किया है उतना किसी दूसरे विषय ने नहीं किया। जिस दिन आप तिलक तराजू और तलवार को एक तरफ कर दोगे, देश में बचेगा क्या? इसका अर्थ है ये शरीर संपूर्ण रूप से आवश्यक है। अगर मस्तक आवश्यक है तो हाथ भी उतने ही जरूरी है। हाथ अगर आवश्यक है तो पेट भी आवश्यक है, और पेट आवश्यक है तो हमारे चरण सबसे इंपॉर्टेंट हैं, सबसे आवश्यक हैं, वो भी उतने ही महत्वपूर्ण हैं। मैं समाज के संपूर्ण वर्गों को अपना मस्तक उन पर टेकता हूं और कविता की अंतिम चार पंक्तियां सौंपता हूं। स्वागत भाई साहब। कि फिर का परस्तियों की चाल देखिए, अपनों के खून का उबाल देखिए। काशी माया तेरी चाल चलेगी नहीं, पाखंडों की दाल अब गलेगी नहीं। तोड़ न पाओगे तुम राखी का चलन, तोड़ न पाओगे तुम राखी का चलन। और तुम में होगा न नसीब भी कफन, और तुम में होगा न नसीब भी कफन। शैतानों का बढ़ता है जोर रोक दो, शैतानों का बढ़ता है जोर रोक दो। हैवानों की छातियों पे कील ठोक दो, हैवानों की छातियों पे कील ठोक दो। ऐसा ना हो भेड़ियों को चाव लग जाए और भारती को कोई घाव लग जाए। करता हूं देश की जवानी को प्रणाम। अंतिम चार पंक्तियां सुने कि भूख से तड़पता हो जहां बालपन, वाह वाह वाह। भूख से तड़पता हो जहां बालपन। अभावों में बेइज्जती हो राधा गोरा तन, और वर्तमान भी निकम्मा जो हुआ। चारों ओर दिखता है धुआं ही धुआं। भूख से तड़पता है जहां बालपन, अभावों में बेइज्जती हो राधा गोरा तन। और वर्तमान भी निकम्मा जो हुआ। चारों ओर दिखता है धुआं ही धुआं। जागता है देश का जहां भी वर्तमान,
इतिहास करते उनका गुणगान, पापियों से पाप का हिसाब चाहिए, बाजुओं में दम और तेजाब चाहिए, पापियों से पाप का हिसाब चाहिए, बाजुओं में दम और तेजाब चाहिए, बाजुओं में दम और तेजाब चाहिए, बाजुओं में दम और तेजाब चाहिए। ऐसा ना हो भेड़ियों को चाव लग जाए और भारती को कोई घाव लग जाए, करता हूँ देश की जवानी को